भाई मैं समझता हूँ कि आ, बहुत अच्छे नतीजे आए और जिस प्रकार से हमारी उपेक्षा थी कि सबसे बड़ी पार्टी के रूप में और सबसे ज़्यादा सीट कांग्रेस पार्टी पंजाब में जीतेगी वैसा ही हुआ लोगों ने विश्वास जताया है कांग्रेस पार्टी में और नए संकेत दिए हैं दो के लिए लोग ये महसूस करते हैं कि कांग्रेस पार्टी ही ऐसा पार्टी है जो पंजाब का नेतृत्व कर सकती है और ये भविष्य में के संकेत दिए अब हमें जोरदार तरीके से लगना होगा और ओवर कॉन्फिडेंस में ना होकर जमीन स्तर पर जाकर नए लोगों को जिम्मेदारी देनी होगी जहाँ जहाँ हमें लगता है कि जिम्मेदारी देने की जरूरत है और अभी से हमें सब कुछ तय करना होगा अगले छः महीनों में कि कौन कहाँ से चुनाव लड़ेगा और अगली रणनीति क्या होगी साहब एक बिट्टू जी कह रहे हैं कि हम बंदी सिंह की रिहाई का विरोध नहीं करेंगे देखो भाई बिट्टू जी की कहेंगे बिट्टू जी ये बिट्टू जी को लेकिन बिट्टू जी बहुत कुछ कह जाते ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਬੀਜੇਪੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਕਾਤਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛੱਡਤਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕਰ ਦਿਓ ਇਹ ਗੱਲ ਬਿੱਟੂ ਨੇ ਕਹੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਅੱਜ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ कि ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਤੇ ਕਿਉਂ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਕਦ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਹਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ 'ਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦਾ ਲੋਕਤੰਤਰ 'ਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜੋ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੇ ਸਜਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਹੋ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਟ ਬਿੱਟੂ ਜੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਲੱਗਦਾ ਦੇਖੋ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦਾ ਕਿ ਚੋਣ ਅਬ ਹਰਿਆਣਾ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਤੇ जब हरियाणा के छह महीनों तक चुनाव हैं इस प्रकार से बीच में अपनी मर्जी से चुनाव अनाउंस कर देना क्योंकि इसमें मेरे को लगता है कि स्टेट का बहुत बड़ा नुकसान होता है आ, क्योंकि अब फिर कोड लग जाएगा फिर एक महीने के लिए वो होगा तो ऐसा नहीं होता तो अच्छा होता लेकिन हम जलंधर चुनाव के लिए पूरे पूरा तैयार हैं हंड्रेड एंड वन परसेंट वहाँ पर हमारी तैयारी है और हम चुनाव जीत के जलंधर की वेस्ट में आ, मेरे को लगता दम लेगा सर गुरमीत राम ने एक बार फिर फरलो मांगी है कोर्ट में एप्लीकेशन अब भाई गुरमीत राम रहीम जी अब उनका अधिकार है वो जब भी कुछ मांग सकते हैं हमें तो इस बात का कोई एतराज़ नहीं कोई बंदा पेरो मांगता है पेरोल। पर मैं कहूँगी मेरे को किसी बात का एतराज़ है ये उसका उनका अधिकार है वो तो देना ना देना तो सरकार का काम है बड़ी साहब नीट एग्जाम को लेकर बड़े सवाल उठ रहे हैं और कई छात्रों ने इसमें भविष्य से इसको हं, हंड्रेड परसेंट हमने तो अपने मैनिफेस्टो में भी लिखा था ये बिल्कुल अन्याय और धक्का है कब कब खत्म होंगे ये पेपर वाला काम पेपर लिख वाला अब लोगों के भविष्य का सवाल है लोग धरने पर बैठे हैं और सरकार का इसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं है ये नौजवानों को भविष्य का सवाल है मेरे को लगता है कि इसके ऊपर कब रोक होगी ये कब बंद होगा अब सदियों हो गई ये सुनते सुनते पैंतालीस साल के हो गए कि ये हो गया आज भी पेपर लीक हो गया आज भी ये हो गया है तो बिल्कुल बच्चों के भविष्य का सवाल है इसके ऊपर सरकारों को चिंता करनी चाहिए और कुछ ऐसा रुख अपनाना चाहिए कि ऐसा ना हो आगे